हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे ये राजस्थानी बर्ड वॉल हैंगिंग बनाना, जो कि बहुत ही कलरफुल लगता है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ टेक अ मोमेंट टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड ऑल्सो हिट द बेल आइकन टू स्टे अपडेटेड। तो यहाँ पे जो मैंने फैब्रिक यूज़ करा है वो है स्क्रैप फैब्रिक्स। आपको भी स्क्रैप फैब्रिक यूज़ करना है। तो यहाँ पे एक छोटा सा पीस मैंने लिया है। नेक्स्टली मैंने यहाँ पे एक बर्ड की ड्राइंग का टेम्पलेट कट कर रखा है पेपर पे, और मैं इसको अपने फैब्रिक पे ट्रेस करूँगी। तो ट्रेस होने के बाद में आपको सिंपली इसको कट करना है। तो हमारा जो बर्ड का बेस है वो एकदम रेडी है। नेक्स्टली हम इसकी बीक बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक रेड फैब्रिक लिया है, छोटा सा टुकड़ा लिया उसका, एंड मैं इसको ट्रायंगल में फोल्ड करूँगी और जहाँ पे हमारी बर्ड की बीक होगी वहाँ पे इसको रखूँगी, और ये जो इसका दूसरा हिस्सा होगा वो इसके ऊपर रखूँगी। अभी आपको इसको हैंड स्टिच करना है या फिर आप मशीन से भी स्टिच कर सकते हो, इट्स अप टू यू। तो मैंने यहाँ पे इसको मशीन से स्टिच करा है और मैंने इसकी थोड़ी ओपनिंग खुली छोड़ी है ताकि मैं जो अपना बर्ड होगा उसको फ्लिप कर सकती हूँ। तो आपको इसको फ्लिप आउट करना है और आयरन से इसको सेट करना है। तो वंस आप इसको फ्लिप आउट कर लें तो आपको अब इसके अंदर कॉटन फिल करनी है। तो यहाँ पे मैंने इसको अंदर कॉटन फिल करी है, एंड जो हमारी ओपनिंग खुली छोड़ी थी हमने, उसको हमें अच्छे से स्टिच करना है। तो ये जो हमारा बर्ड का बेस है वो एकदम रेडी है। नेक्स्टली हम इसकी आइज़ बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक स्मॉल ब्लैक कलर का बीड लिया है, एंड विद द हेल्प ऑफ नीडल मैं इसकी आइज़ बनाऊंगी। तो आइज़ बनाने के बाद में आप अपने अकॉर्डिंगली इसको कैसे भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लेस की हेल्प से इसको कस्टमाइज़ करा है। आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डिफरेंट कलर्स के बहुत सारे बर्ड्स को रेडी करा है, जो कि दिखने में बहुत ही कलरफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, आपको एक ऐसी छबड़ी लेनी है और मैंने इसको कस्टमाइज़ कर लिया, डेकोरेट कर लिया विद द हेल्प ऑफ लेस। फिर आपको अपने जो बर्ड्स आपने बनाया उन सबको हैंग करना है। तो यहाँ पे जैसे मैं हैंग कर रही हूँ, आपको भी वैसे ही करना है।